हाय फ्रेंड, ये देखिए, ये हम आपको एक प्रॉब्लम दिखा रहे हैं कि ये जो है इंजन कंप्रेसर में लगा हुआ है, बोरिंग मशीन में। तो इस इंजन का मॉडल है NT855 बिग कैम। बट इसमें एक तरह की साउंड आ रही है। तो ये आपको कंफर्म करना है कि इंजन में जो है किस तरह की आवाज़ आ रही है और इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये आपको बताना है इस इंजन में एक्चुअल में क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि ये अभी हमारे व्हाट्सएप में आ रहा है। तो इसको जो है बाद में हम लोग इसमें डायग्नोसिस करेंगे। वो तो इंजन को ऊपर से खोलने के बाद ही कंफर्म होगा कि इंजन में किस तरह की जो है ये आवाज़ आ रही है, यानी साउंड आ रहा है। तो ये जो है अभी केवल इसका वीडियो हमें मिला है, इसमें किस टाइप का जो है साउंड है। तो ये आपको ये भी बताना है कि इसमें इंजन में जो है कहाँ से ये साउंड आ रहा है। और बाकी जो है अगले वीडियो में जो है इसको हम डायग्नोसिस करके जो है इसका पूरा सलूशन हम बताएंगे कि इस इंजन में जो है किस तरह की आवाज़ आ रही है। अगर अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसको सब्सक्राइब कीजिए। अगर हो सके तो बेल आइकन को अगर प्रेस कर देंगे तो उसका जो है नोटिफिकेशन भी जो है आपको नए वीडियो का मिलता रहेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसको लाइक, सब्सक्राइब, हो सके तो अपने दोस्तों, फ्रेंडों और टेक्नीशियन को भी जो है इसको शेयर करें।